गुड इवनिंग एवरीवन। मैं देखिए आप लोगों के लिए लेके आई हूँ धमाकेदार न्यूज़। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे सोफ़े हैं एंड रिपेयर सोफ़ा न्यू सोफ़ा भी बना सकते हैं अपन, रिपेयर भी करा सकते हैं। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कितने प्यारे प्यारे सोफ़े हैं। आप लोगों को कैसा डिज़ाइन चाहिए, क्या चाहिए, आप लोग बता दें, सिर्फ हम लोग कर देंगे। और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है स्क्रीन पे चल रहा है और हमारे विजिटिंग चार्जेस है 300 रुपीज़। अगर आप लोग को इंटरेस्टेड है तो आप लोग हमें कॉन्टैक्ट करें। बेशक इंशाअल्लाह आप लोगों को बहुत बेहतरीन सोफ़ा मिलेगा। मेरे पास वर्कर भी बहुत अच्छे हैं। मेरे शॉप्स के ब्रांड्स हैदराबाद में ही है, तो आप लोग हैदराबाद से ही है तो कांटेक्ट करें। ये हैदराबाद वालों के लिए बहुत धमाकेदार न्यूज़ है और हमारे वर्कर्स आप लोगों को 24 आवर्स में विजिट करेंगे इंशाअल्लाह।